की सनबैन की हाल समाचार ठंडा टमत कुछ हमसा को बता। ठंडा दिन आसेलिल हाँ सवार रहबे अभ्यास आदि मोर खाली होबे सर्दी खाली नी है बे यार तोर सर्दी खांसी करे ले मोक भैया मोर जिंदगी करे देती बर्बादी। हाँ बगिया भक्का खा और सुते पड़े रहो ठंडा टाइम छे दे अते ना घसती ले हेबे नी कसम सनबैन ती दम नी तोर अंदरोत बेकार सनबैन कुछ इधर ठंडा टमक की कर की नहीं तो बोले हाँ जाइए मुख सर्दी खांसी तक भैया ऐसा कर सन भाई हट सनबैन ने कर लिया मेरे से ब्रेकअप।